जय हिंद, जय उत्तराखंड। उत्तराखंड देवभूमि मातृभूमि, सत सत वंदन। उत्तराखंड के सभी अभ्यर्थियों को मेरा प्यार भरा अभिनंदन। तो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने ट्यूब चैनल टॉप 10 स्टडी पर। तो दोस्तों, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग हरिद्वार 249404 दिनांक 26 जुलाई 2023 विज्ञप्ति जारी की गई है। ऐतो द्वारा सूचित किया जाता है कि विज्ञापन संख्या इतना इतना 13 जनवरी 2023 द्वारा उत्तराखंड लोक सेवा आयोग द्वारा डाटा एंट्री ऑपरेटर परीक्षा 2023 के लिए विज्ञापन प्रकाशित किया गया था। उक्त विज्ञापन के क्रम में अभिक्षमता वस्तुनिष्ठ परीक्षा दिनांक 7 जून 2023 को आयोजित की गई। इस विज्ञापन में अनिवार्य शैक्षिक अर्हता के अंतर्गत उल्लेख है कि अभ्यर्थियों की कंप्यूटर पर हिंदी टंकण में 8000 की डिप्रेशन प्रति घंटा की गति होनी आवश्यक है। तत्क्रम में अभिक्षमता वस्तुनिष्ठ परीक्षा के प्राप्तांक से निर्मित प्रवीणता सूची के आधार पर रिक्तियों के 5 गुना अनुपात में प्रयोगात्मक परीक्षा एवं अभिलेख सत्यापन हेतु अनुक्रमांक सूची आयोग की वेबसाइट psc.uk.gov.in पर प्रसारित की गई है। उक्त अभ्यर्थियों की प्रयोगात्मक परीक्षा एवं अभिलेख सत्यापन दिनांक 11 अगस्त 2023 को निर्धारित है। तो दोस्तों, डाटा एंट्री ऑपरेटर परीक्षा में जिन भी अभ्यर्थियों का चयन हुआ है दोस्तों, तो आपके दोस्तों टंकण परीक्षा की जाएगी, जिसके लिए दोस्तों आप में से करीबन 5 गुना अभ्यर्थियों को लिया जाएगा। दिनांक 11 अगस्त को दोस्तों आपकी टाइपिंग टेस्ट कराई जाएगी। ठीक है, तो आप आयोग की वेबसाइट पर देख सकते हैं। और कट ऑफ की बात करें तो दोस्तों, कट ऑफ कुछ इस प्रकार है डाटा एंट्री ऑपरेटर परीक्षा की। तो दोस्तों, कट ऑफ कुछ इस प्रकार देख सकते हैं दोस्तों आप। अनारक्षित की गई है 138, अनारक्षित उप महिला की 113, अनुसूचित जाति की 107, ओबीसी की 121 और दोस्तों आकौवो, ठीक है, इसकी गई है दोस्तों करीबन 109। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों, कैसी लगी हमारी इन्फॉर्मेशन? तो आपको क्या करना है, एक लाइक, एक प्यारा सा कमेंट, एक सब्सक्राइब। तो दोस्तों, जल्द मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय उत्तराखंड।